भाभी। क्या हुआ देवर जी? क्या हुआ छोटे? क्या हुआ देवर जी? आप अपनी भाभी को नहीं बताओगे? भाभी वो ना मैं स्कूल से आ रहा था तब। ओह नो। अबे रुक। अरे अच्छा तो ये बात है, चलो मेरे साथ। अरे क्यों भैया जी, आपने मेरे देवर जी को गीला किया क्या? हाँ किया था। तू कौन है? इसकी माँ? मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप मेरे देवर जी को एक बार सॉरी बोल दीजिए। सॉरी और इसको? तू ज्यादा तेज चल रही है क्या? चली जा वरना तुझे भी गिला कर दूंगा। भाभी अब क्या करें? देवर जी ये तो बहुत बड़ा गुंडा लग रहा है। सॉरी भाभी जी, मुझसे गलती हो गई। ओ हाँ हाँ, सॉरी बोल देवर जी को। सॉरी भाई। हाँ, और आज के बाद मेरे देवर जी को परेशान किया ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। हाँ। देखा, सब डरते हैं मुझसे। हाँ भाभी। हाँ चलो। बीवियों से हर कोई डरता है, सही कहा ना मैंने? कमेंट में जरूर बताना।